गुड मॉर्निंग एवरी वन एंड वेलकम टू द क्लास. वी आर डूइंग द चैप्टर अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी विच इज़ योर फर्स्ट चैप्टर इन सिविक्स. एंड अंडर दिस चैप्टर वी वर डिस्कसिंग द डाइवर्सिटी. द डाइवर्सिटी विच आर कॉज्ड बिकॉज ऑफ डिफरेंट हिस्टोरिकल इन्फ्लुएंसेस एंड बिकॉज ऑफ डिफरेंट जियोग्राफिकल सराउंडिंग्स. वी हैव सीन two regions of the country, Ladakh and Kerala, and we have seen that in both these countries the geographical condition was different but the historical influence is almost in both the region are very much same. Like both the regions attracted traders from all over the world, and this became one of the reason for diversities in these places. And we have also seen that what we call intermixing of culture is actually taking place every time. Even today this intermixing of culture is taking place. It's not that the process has stopped, you know. It is an ongoing process. It never ends. And now today we will discuss unity and diversity in our country. We know that we have diversity of religion, diversity of culture, diversity of language, people belonging to different religion, people belonging to different culture, people belonging to different languages live together. So this is diversity. But all these people who have different cultural and religious background, they are all one as an Indian. Their first identity is to be an Indian. So this is unity in diversity. In our country, what we find that diversity never become a weakness. It never became a source of weakness for our country. Because we are diverse people, so we are not united, and we can be used by people or outsiders. It's not like that. In spite of being diverse, we are very much united, and this diversity is our source of strength. It gives us strength, okay. And the example of this strength can be seen from the India's national movement. When India was under the British rule, what we find that the rule of the British was very oppressive. Bahut hi oppressed rule wo karte the hum par, bahut zyada hamara exploitation karte the, hamare sath bahut hi ill treatment karte the the British, hai na. Hum slaves the, we were the slaves of Britain. Britain was our master before 1947, okay. To 1947 ke pehle, aur ye sab jo start hua ये करीब करीब 1750s में हम धीरे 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 ब्रिटिश कंट्रोल में आने स्टार्ट होते हैं. तो करीब करीब हम कह सकते हैं कि जो हमारी गुलामी थी ब्रिटिश की, दैट वाज ऑफ 200 years. 200 सालों तक लगभग हम ब्रिटिश शासन के डोमिनेशन में रहे. हम अपने मास्टर नहीं थे. द इंडियंस वेर नॉट देयर ओन मास्टर्स, बट their masters were the British. We were ruled by the British because we were the colony of the British. We were the slave of the British, okay, for 200 years. 1750 से जो almost around start होता है, और 1947 में जाकर के हमें आजादी मिलती है. तो ये जो period हम कह रहे हैं British rule, इसी को कहते हैं. तो जो British rule था उसमें हमारे साथ बहुत ही ज्यादा ill treatment होता था, ठीक है. और इस इल ट्रीटमेंट के अगेंस्ट, इल ट्रीटमेंट था प्लस लोगों के मन में ये डिससेटिस्फेक्शन था कि ये जो आउटसाइडर्स हैं, जो हमारे कंट्री के नहीं हैं, बाहर के लोग हैं, वो हम पे रूल कर रहे हैं, जो कि हमारे सेल्फ रिस्पेक्ट के अगेंस्ट है. कंट्री हमारी है तो इट शुड बी रूल्ड बाय अस ओनली ना. द आउटसाइडर्स हैव नो राइट टू रूल ओवर अस.
तो व्हाट हैपेंड कि स्लोली पीपल स्टार्टेड टू ऑर्गेनाइज देमसेल्व्स अगेंस्ट दिस ब्रिटिश रूल एंड पीपल ऑल द पीपल लाइक हिंदूज मुस्लिम सिख ऑल द पीपल the people belonging to different religion, the people belonging to different culture, the people belonging to different linguistic communities came together to protest against the British rule. है ना, लोग अलग अलग थे, उनके culture, उनके religion, उनके भाषा, हर कुछ अलग था, लेकिन फिर भी जो भी लोग थे, जो भी भारतीय थे, जो भी Indians थे, उनके सामने एक ही aim था, और वो था टू रिमूव द ब्रिटिश रूल फ्रॉम इंडिया बिकॉज इंडिया शुड बी रूल्ड बाय द इंडियंस, इट शुड नॉट बी रूल्ड बाय द ब्रिटिश पीपल. तो ये जो ब्रिटिश के अगेंस्ट हमारी जो लड़ाई हुई जिसको हम कहते हैं इंडियन नेशनल मूवमेंट, द स्ट्रगल ऑफ इंडियंस, द स्ट्रगल ऑफ इंडियंस अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल इज नोन एज इंडियन नेशनल मूवमेंट. ठीक है, तो ये जो नेशनल मूवमेंट हमने स्टार्ट किया ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट, इसमें हर कोई पार्टिसिपेट किया, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड का हो. इसमें ये नहीं था कि सिर्फ हिंदुओं ने पार्टिसिपेट किया या सिर्फ मुसलमानों ने पार्टिसिपेट किया या सिखों ने पार्टिसिपेट किया या हिंदी बोलने वाले लोगों ने पार्टिसिपेट किया या तमिल बोलने वालों ने किया, नहीं, सबने किया, सबने मिलकर इस लड़ाई को लड़ा, है ना. और जब मिलके लड़े तभी तो हम सक्सेसफुल हुए, अगर मिलके नहीं लड़ते तो हम सक्सेसफुल नहीं होते. हर किसी ने यह समझा कि ये जो समय है जब हम ब्रिटिश रूल के अंदर है, जो कि बहुत ही ऑप्रेसिव सप्रेसिव सिस्टम है, इसको एंड करने के लिए हम सबको एक होकर के लड़ना होगा. सबने हाथ से हाथ मिलाया और कितने सारे एट्रोसिटीज हुए, जो भी इस ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट जो लोग खड़े हुए उनके अगेंस्ट बहुत एट्रोसिटी हुआ, बहुत अत्याचार हुआ, इल ट्रीटमेंट हुआ, उनको जेल भेजा गया, उन पे लाठियां बरसाई गई, है ना. लेकिन फिर भी जो इंडियंस थे जो कि ठान चुके थे कि हम ब्रिटिश रूल का एंड करेंगे, वो इन जो एट्रोसिटीज हो रहे थे इससे वो घबराए नहीं. वो हंसते हंसते जेल जाते थे, वो हंसते हंसते फांसी पे चढ़ जाते थे. यू मस्ट बी नोइंग द स्टोरी ऑफ शहीद भगत सिंह. भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, इनको फांसी दी गई थी और इन्होंने फांसी को अपने गले से लगाया. क्यों? क्योंकि वो शहीद हो रहे थे अपने देश के लिए. उन्होंने अगर उनकी उन्होंने जान दी तो उनकी जान देना व्यर्थ नहीं गया, इट वॉज नॉट मीनिंगलेस, है ना. तो ये सारी जो फीलिंग्स हैं अपनी कंट्री के लिए, ये हम नहीं सोच रहे कि हम अपने पर्टिकुलर रीजन को हम आज़ाद करना चाहते हैं या हम किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी की बात कर रहे हैं, बल्कि उस समय जो आज़ादी की बात हो रही थी पूरी कंट्री की बात हो रही थी और लोग अपने बैकग्राउंड्स को भूल करके एक दूसरे का साथ निभाते हुए ये लड़ाई लड़ रहे थे, है ना. तो ब्रिटिश जो थे वो हमारी लड़ाई को अपोज करते थे और हम ब्रिटिश को अपोज करते थे. तो ये लड़ाई ब्रिटिश के साथ हमारी थी, जो ब्रिटिश जो कि बहुत पावरफुल थे, बहुत उनके पास पावर था, लेकिन उस पावर हमारे हमारी जो यूनिटी थी, उस यूनिटी से जो स्ट्रेंथ मिल रहा था, उस स्ट्रेंथ ने ब्रिटिश पावरफुल ब्रिटिश रूल का एंड कर दिया, है ना. वो उनको क्या लगता था, जो ब्रिटिश थे वो सोचते थे कि यहाँ तो बहुत डाइवर्सिटी है, बहुत ही सारे अलग अलग रिलीजन, अलग अलग कल्चर, लैंग्वेज को मानने वाले लोग रह रहे हैं, तो हम इनके बीच में फूट डाल सकते हैं. फूट क्या होता है, इनको आपस में हम लड़वा सकते हैं. ठीक है, कभी कभी वो सक्सेसफुल भी हुए शुरू में, इन द बिगनिंग दे बिकम सक्सेसफुल, बट धीरे धीरे जब लोगों ने समझ लिया तो वो इनकी बात को इनके हिसाब से उन्होंने चीजों को नहीं किया. तो द ब्रिटिश बिलीव्ड इन द पॉलिसी ऑफ डिवाइड एंड रूल, है ना.
डिवाइड एंड रूल का क्या मतलब होता है कि जब दो लोगों के बीच में लड़ाई होती है ना, तो उसका फायदा तीसरा आदमी उठाता है. तो पीपल आर फाइटिंग विथ ईच अदर, दे आर डिवाइडेड, दे आर नॉट यूनाइटेड, एंड द थर्ड पर्सन इज टेकिंग एडवांटेज ऑफ दिस डिवीजन. एंड व्हाट इज द एडवांटेज? दैट ही स्टार्ट्स रूलिंग देम. लाइक एक स्टोरी आप लोगों ने बचपन में पढ़ी होगी, जिसमें दो बिल्लियां होती हैं, है ना, टू कैट्स आर देयर, और उनको एक रोटी मिलती है. अब वो क्या करते हैं, अपनी आपस में उनकी लड़ाई होने लगती है उस रोटी को बांटने के लिए, है ना. वो लड़ रहे होते हैं कि मतलब दोनों को बराबर मिलना चाहिए, दोनों आपस में लड़ रही हैं कि मैं बांटूंगी. तब तक में क्या होता है, एक मंकी आ जाता है ना, और मंकी कहता है कि ठीक है मैं तुम्हारे लिए बांट देता हूँ, आई विल डिवाइड दिस पीस ऑफ ब्रेड इक्वली बिटवीन बोथ ऑफ यू. और दोनों उसको बिलीव कर लेती है. क्यों उसको बिलीव करती है? क्योंकि उनको एक दूसरे पर विश्वास नहीं था, है ना. जो दोनों कैट्स थी, दे वर नॉट बिलीविंग ईच अदर. सो इंस्टेड ऑफ बिलीविंग ईच अदर, दे थॉट दैट द मंकी विल बी विल डू द मंकी विल डिवाइड द ब्रेड इन अ honest man, in an honest manner. So they believed in monkey. Instead of believing each other, they believed on monkey. है ना, उनको monkey पर believe हो गया कि monkey सही division करेगा, but एक दूसरे पर believe नहीं था. ये है division, feeling of division. हम एक दूसरे से अपने आप को अलग करके चल रहे हैं, है ना. और इसका फायदा क्या उठाया, इसका फायदा किसने उठाया? इसका फायदा उठाया उस monkey ने, जो कि डिवीजन करता था, एक एक पार्ट देता था, फिर बोलता था अच्छा ये पार्ट तुम्हारा थोड़ा सा ज्यादा है, इसका कम है, तो इसको मैं थोड़ा सा खा लेता हूँ तो फिर ये इसके बराबर हो जाएगा, है ना. फिर बोलता अरे अब इसको खा लिया, तो फिर बोलता ये थोड़ा बड़ा हो गया, अब क्या करे दोनों को फिर बराबर करने के लिए, फिर इसको थोड़ा सा खा लेता हूँ तो बराबर हो जाएगा. फिर बोलता अरे अब ये बड़ा हो गया. ऐसे करते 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 क्या हुआ, पूरी रोटी उसने खा ली. तो इसी को कहते हैं डिवाइड एंड रूल. इसी को कहते हैं जब दो जने आपस में लड़ते हैं तो उसका जो फायदा होता है वो तीसरा इंसान उठाता है, वो तीसरा जो भी पक्ष होता है वो उसका फायदा उठाता है. क्यों फायदा उठाता है? क्योंकि हम आपस में लड़ रहे होते हैं. तो ब्रिटिश जो थे ना, उनको यही लगता था कि यहाँ तो इतनी डाइवर्सिटी है, इतने तरह तरह के लोग हैं, इनके बीच में फूट डालना, इनको डिवाइड करना बहुत आसान है, और अगर ये डिवाइडेड रहेंगे तो हम इन पे रूल करते रहेंगे, हमारे रूल का एंड ही नहीं होगा, क्योंकि ये तो आपस में ही लड़ते रहेंगे तो हमारे अगेंस्ट कैसे लड़ेंगे. दे आर फाइटिंग विथ ईच अदर, सो हाउ दे विल फाइट अगेंस्ट अस, है ना. ये होता है डिवाइड एंड रूल, कि जो तुम्हारे कंट्रोल में लोग हैं उनको आपस में लड़वा दो तो फिर वो हमारे अगेंस्ट लड़ेंगे ही नहीं, और हमारा रूल जो है वो चलता रहेगा. तो ब्रिटिश ने यही सोचा था कि इंडिया में वो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी उन्होंने अडॉप्ट भी की, और शुरू में उनको सक्सेस भी मिला. दे वर सक्सेसफुल, एंड दैट इज द रीजन. इसी कारण से, इस पॉलिसी ऑफ डिवाइड एंड रूल के कारण ही तो इंडिया में उन्होंने अपने रूल को एस्टैब्लिश किया था. लेकिन धीरे धीरे जो इंडियंस थे वो उनको समझ में आने लगा कि हम सब जो हैं वो कितने भी अलग हों, बट हमारी एक जो पहचान है वो हम सबको एक बनाती है, एंड दैट इज द आइडेंटिटी ऑफ बीइंग एन इंडियन. वी ऑल आर इंडियंस, ये हमारी जो पहचान है ये हमें हम सबको एक बनाती है ना. तो वो अलग हैं, पीपल आर डिफरेंट, देयर बैकग्राउंड्स आर डिफरेंट, बट स्टिल दे आर united, they are united against their they are united in their fight against the British. British के against जो fight है उसमें वो सभी united है, ठीक है. और ऐसे में हम लोग एक incident हुआ था जिसको कि हम कहते हैं जालियांवाला बाग massacre, okay. So this incident was occurred जालियांवाला बाग मसेकर.
ठीक है, ये जलियांवाला बाग मैसेकर जो है वो कहाँ पर हुआ था? वो अमृतसर में हुआ था। ठीक है, क्यों हुआ था वो अभी हम लोग उसको उसी को समझेंगे। क्या हुआ, जो ब्रिटिश थे ना वो हमारे लिए बहुत ऐसे लॉज बनाते थे जो हमारे लिए अच्छे नहीं होते थे, वो ऐसे लॉज बनाते थे जिससे उनको बेनिफिट होता था और हमें उस लॉज को मानने से नुकसान होता था। ठीक है, तो ऐसा ही एक लॉ जो है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने हमारे लिए बनाया था। हमारे जो भी लॉज थे ना वो कौन बनाता था, वो ब्रिटिश पार्लियामेंट बनाती थी। हमारे लिए लॉज ब्रिटिश पार्लियामेंट बनाती थी, क्यों? क्योंकि हम आजाद नहीं थे, वी वर अंडर द ब्रिटिश रूल। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक लॉ बनाया जिसका नाम था रॉलेट एक्ट। ठीक है, अभी जो रॉलेट एक्ट बना ये हमारे इंडियंस के लिए अच्छा एक्ट नहीं था, अच्छा कानून नहीं था, और जो इंडियंस थे उन्होंने इसका प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया कि ये लॉ सही नहीं है, इसको हटा दिया जाए, इस लॉ को वापस ले लिया जाए। ठीक है, लेकिन ब्रिटिश मानने के लिए तैयार नहीं थे। और फिर क्या होता है कि जो लोग होते हैं ना वो प्रोटेस्ट कर रहे थे जगह जगह इस रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट। तो इसमें क्या होता है कि जो ब्रिटिश होते हैं ना वो पूरे पंजाब में मार्शल लॉ लगा देते हैं। तो मार्शल लॉ लगा हुआ था पंजाब में, जो ब्रिटिश थे उन्होंने पंजाब में मार्शल लॉ लगा दिया था। मार्शल लॉ का ये मतलब होता है कि भीड़ नहीं जमा होनी चाहिए। जैसे अभी भी क्या है, अभी जो COVID-19 का जो पैंडेमिक है उसमें क्या हुआ है, गवर्नमेंट ने मना कर दिया है, जैसे कि एक जगह पे कई बार ऐसे हो जाता है ना, धार उसको एक अलग ही वो होता है, गवर्नमेंट ऑर्डर निकालता है कि एक जगह पे 5 से ज्यादा लोग जमा नहीं हो सकते, है ना। तो उसी तरह का एक मार्शल लॉ उस समय चलता था जिसमें ये था कि भीड़ एक जगह पे जमा नहीं हो सकती है। ठीक है, तो ये मार्शल लॉ लगा हुआ था, लेकिन लोगों को, पीपल ऑफ पंजाब वर नॉट नोइंग, क्योंकि देखो आजकल की तरह तो नहीं होता था ना उस समय की ब्रेकिंग न्यूज आ रहा है न्यूज टीवीज में, है ना, हमें तो अब ब्रेकिंग न्यूज होता है तुरंत में, कोई कुछ भी होता है, कोई भी डिसीजन गवर्नमेंट लेती है हमें पता चल जाता है, कहीं पर कोई भी इंसिडेंट होता है विद इन मिनट्स हमें पता चल जाता है। तो उस समय तो ऐसा नहीं होता था ना, ना तो लोगों के पास टीवी हुआ करता था, ना मोबाइल हुआ करता था, तो पीपल वर नॉट अवेयर कि वहां पर मार्शल लॉ लगा हुआ है। ठीक है, तो एक तो रॉलेट एक्ट का प्रोटेस्ट भी चल रहा था, दूसरे बैसाखी, बैसाखी क्या होता है, पंजाब का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फेस्टिवल होता है, कब होता है, 13 अप्रैल को, है ना, 13 अप्रैल को हर साल हम लोग बैसाखी मनाते हैं। तो क्या हुआ, 13 अप्रैल 1919 को लोग जो है वो जमा हुए जालियांवाला बाग में, जो कि एक बाग था कि हम एक तो वो लोह जो बैसाखी फेस्टिवल था, बैसाखी मनाना था उनको, है ना, टू सेलिब्रेट बैसाखी, एंड दे वर ऑल्सो अगेंस्ट दिस पासिंग ऑफ दिस रॉलेट एक्ट। तो इस तरह से ये जो बैसाखी फेस्टिवल मनाने के लिए, और उनका प्रोटेस्ट भी था, इनका एजेंडा कि जिस तरह से रॉलेट एक्ट को पास किया गया उसके कारण वो उसको प्रोटेस्ट करने के लिए भी वो सभी वहां पर जमा हुए जालियांवाला बाग में, लेकिन मार्शल लॉ लगा हुआ था, दे वर नॉट नोइंग, उनको नहीं पता था कि मार्शल लॉ लगा हुआ है। ठीक है, तो तुरंत ही पुलिस को पता चल गया कि यहाँ पर इतने सारे लोग जमा हुए हैं जालियांवाला बाग में जबकि मार्शल लॉ लगा हुआ है। तो क्या हुआ कि उस जैसे ही पता चलता है कि इतने लोग जमा हैं तो पुलिस आ जाती है वहां पे, और जो ब्रिटिश के जनरल थे, जनरल ओ डायर, ब्रिटिश के जनरल मतलब पुलिस के जो जनरल हुए बहुत ही ऊंचे पोस्ट पे जो थे जनरल ओ डायर, ठीक है, उन्होंने क्या किया ना कि फायर ओपन करवा दिया, पूरी भीड़ पे
बंदूक चलवा दी, गोली चलवा दी, और वो जो जालिया वाला बाग था उसमें मतलब एक ही एंट्री पॉइंट था, निकलने का कोई रास्ता नहीं था, ठीक है, ओनली वन एंट्री पॉइंट वॉज देयर। सपोज करो अगर ये जालिया वाला बाग है तो इसमें बस एक जगह था जहां से एंटर किया जा सकता है, और यहीं पर वो जनरल डायर है और यहीं पर से फायरिंग हो रही है। तो यू कैन जस्ट इमेजिन कि जो निकलने का रास्ता है वो बंद कर दिया गया है ना, और उसपे उसके बाद लोगों पे फायरिंग की जा रही है। तो यू कैन जस्ट इमेजिन कि क्या कंडीशन हुई होगी लोगों को, किस तरह से लोगों की डेथ हुई होगी, किस तरह से लोगों को बंदूक की गोलियां लगी होंगी, है ना। तो इस तरह से उनको उनपे बंदूक चलाई गई, और यहाँ पर क्या था, एक वेल था, बहुत सारे लोग अपनी जान बचाने के लिए इस वेल में कूद गए, दे जंप्ड इनटू द वेल, ठीक है। तो इस तरह से ये बहुत ही बहुत बहुत खराब इंसिडेंट था, है ना। इस तरह का काम करना वो क्या है, इट्स एन इनह्यूमन एक्ट, ये एक इनह्यूमन एक्ट है। एक इंसान के साथ आपको ऐसा बिहेव आप नहीं कर सकते कि उनको कहीं भी बचने का रास्ता नहीं है और आप उन पर गोलियां चला रहे हैं, ठीक है। तो और जो लोग थे उनके पास कोई भी वेपन नहीं था, दे वर नॉट हैविंग एनी वेपन, वो पीसफुली वहां पर थे, किसी भी तरह का कोई वायलेंस नहीं हो रहा था, है ना। एक बात होती है ना कि लोग वायलेंस कर रहे थे तो उसके अगेंस्ट पुलिस ने उनपे फायरिंग की, बिकॉज द क्राउड वॉज नॉट अंडर द कंट्रोल, है ना, क्राउड को कंट्रोल करना मुश्किल था इसलिए फायरिंग करनी पड़ी। तो एक रीजन होता है, दैट इज वन ऑफ दैट मे बी अ रीजन फॉर ओपनिंग फायर एट द क्राउड, दैट द क्राउड बिकेम वायलेंट एंड द क्राउड वॉज नॉट इन कंट्रोल ऑफ द पुलिस, सो द पुलिस हैज टू ओपन फायर। बट यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि जो क्राउड थी वो बिल्कुल पीसफुली बैठी हुई थी वहां पे, प्रोटेस्ट जो भी हो रहा था वो पीसफुली हो रहा था, लोगों के पास किसी भी तरह का कोई वेपन नहीं था, है ना। और इस तरह के सिचुएशन में जब उन पे फायर ओपन किया गया तो बहुत सारे लोग इसमें मारे गए, बहुत सारे घायल हुए, ठीक है, और कितने सारे जो मैन एंड वुमेन थे, हिंदू, सिख, मुस्लिम, रिच, पुअर, ये सब इस सब ने इस जालियांवाला बाग मैसेकर का प्रोटेस्ट किया। ये जो जालियांवाला बाग मैसेकर हुआ इसके बाद इसका प्रोटेस्ट पूरे इंडिया में हुआ, चाहे वो रिच हो या पुअर, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम, चाहे वो मैन हो या वुमेन, एवरीवन केम अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट, क्योंकि जिस तरह से लोगों को जालियांवाला बाग में मारा गया था वो बहुत ही पेनफुल था, है ना। तो इसके प्रोटेस्ट में जो सभी लोग थे वो खड़े हो जाते, और इसके बाद एक बहुत बड़ा मूवमेंट चलता है महात्मा गांधी के लीडरशिप में, जिसको हम कहते हैं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ठीक है। तुम्हें उतना नहीं पढ़ना है उस बारे में, जब अभी क्लास 8th में जाएंगे आप तब आपको इस बारे में डिटेल में पढ़ना होगा, है ना। तो ये सब कुछ जो जालियांवाला बाग वाला जो चीजें हुई इस समय में ही एक बहुत ही अच्छी कविता जो है वो इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन ने लिखा था, ठीक है, IPTA, इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन ने एक बहुत ही खूबसूरत कविता लिखी थी, उस कविता को मैं पढ़ रही हूँ और फिर मैं आपको उसकी मीनिंग समझाऊंगी, ठीक है। डोंट फॉरगेट द डेज ऑफ ब्लड ओ फ्रेंड, इन द मिड्स ऑफ योर हैप्पीनेस रिमेंबर टू शेड अ टीयर फॉर अस। दिस इज इन अ वे वी कैन से कि जो लोग वहां पर मारे गए जालियांवाला मैसेकर में, जिन लोगों की डेथ होती है, जो किलिंग्स होते हैं, जो लोग द पीपल हु वर किल्ड इन दैट मैसेकर, वो कह रहे हैं, ये जो पोएम है ये उनकी तरफ से ये बात, उनकी बातें हम समझ रहे हैं कि वो क्या कह रहे हैं, जो लोग मारे गए वो कह रहे हैं कि डोंट फॉरगेट द डेज ऑफ ब्लड, वो जो खून खून वाला दिन था जिस दिन लोगों के इतने सारे खून बहे, जो निर्दोष लोग थे, जो इनोसेंट पीपल थे, उनके इतने जो खून बिना मतलब के बहे उसको कभी भूलना नहीं, है ना। डोंट फॉरगेट द ब्लड द डेज ऑफ ब्लड, जिस दिन वो खून बहा इनोसेंट पीपल का, उस इंसिडेंट को आप भूलिएगा नहीं, इसलिए आपको पढ़ाया जा रहा है ना। आप क्लास 6 में हैं
और इसलिए आपको ये बताया जा रहा है कि हमें इन चीजों को अपने साथ लेकर चलना है, तभी तो हम जान पाएंगे कि किस तरह से कितनी लंबी लड़ाई, कितनी बड़ी लड़ाई के बाद इस ये आजादी हमें मिली है, है ना। तो जो लोग मारे गए वो कह रहे हैं कि उस खूनी दिन को तो मत भूलना, है ना। इन द मिड्स ऑफ योर हैप्पीनेस रिमेम्बर टू शेड अ टीयर फॉर अस। आज तुम बहुत खुश हो, हम लोग बहुत खुश हैं। क्यों? क्योंकि हम एक इंडिपेंडेंट कंट्री में रह रहे हैं। वी आर एन इंडिपेंडेंट नेशन, वी आर एबल टू टेक आवर ओन डिसीजंस। तो आज तो तुम बहुत खुश हो, लेकिन अपनी खुशियों में हम लोगों के लिए आंसू बहाना मत भूलना, जिन लोगों की जान बिना वजह चली गई ब्रिटिश के ऑप्रेसिव एक्टिविटीज के कारण, है ना। तो तुम अपनी खुशियों के बीच में हम पे, हमारे लिए आंसू बहाना मत भूलना। द हंटर हैज टॉर्न अवे एवरी सिंगल फ्लावर, जैसे वो हंटर थे, है ना। दे केम टू हंट द फ्लावर, हर एक फ्लावर को उन्होंने तोड़ डाला हंटर्स ने। हंटर्स कौन है? ब्रिटिश, जो ब्रिटिश जनरल जो था, जनरल ओ डायर, ही वॉज द हंटर। और उसने हर एक सिंगल फ्लावर को तोड़ डाला, मतलब हर एक लोग जो वहां मौजूद थे जालियांवाला बाग में, उन सबको उसने मार डाला, है ना। द हंटर हैज टॉर्न अवे एवरी सिंगल फ्लावर, डू प्लांट अ फ्लावर इन द डेजर्ट गार्डन डियर फ्रेंड। तो जिन फ्लावर्स को उसने तोड़ डाला, उस उनको याद करते हुए तुम इस गार्डन में क्या करना, तुम इस गार्डन में एक फ्लावर प्लांट करना, एक ऐसा प्लांट तुम लगाना जिसमें फ्लावर्स हो, ठीक है। हैविंग फॉलन टू बुलेट्स विच स्लेप्ट इन जालियांवाला बाग, जब हम पे बुलेट्स लगे, गोली की बंदूक लगी, तो हम इस जालियांवाला बाग में ही सो गए, है ना, खत्म हो गए, मर गए, पीपल वर डाइड। डू लाइट अ लैम्प ऑन दिस लोनली ग्रेव, ये ग्रेव है, ग्रेव क्या होता है, जहां पर डेड पर्सन को हम बरी करते हैं। तो इस जालियांवाला बाग में इतने सारे लोग एक साथ मारे गए, तो ये जो लोनली ग्रेव है, वहां पर एक लैम्प जरूर जलाना, है ना। डू लाइट अ लैम्प ऑन दिस लोनली ग्रेव ऑफ फ्रेंड, है ना, हमें याद करते हुए तुम आंसू बहाना, हमें याद करते हुए तुम फ्लावर प्लांट करना, हमें याद करते हुए तुम एक लैम्प लाइट करना, ठीक है, दिया जलाना, दीप जलाना। द ब्लड ऑफ हिंदूज एंड मुस्लिम्स फ्लोज टुगेदर टुडे, ऑन दैट डे क्या हुआ, जो लोग जमा हुए थे उसमें कुछ मुस्लिम थे, कुछ हिंदू थे, सबकी खून बही। ऐसा नहीं कि सिर्फ हिंदू का या सिर्फ मुसलमान का खून बहा, सबका खून बहा। डू सोक योर रोब इन दिस रिवर ऑफ ब्लड डियर फ्रेंड, ये जो उस दिन जो ये रिवर ऑफ ब्लड बन गया था, उसमें अपने कपड़ों को तुम भिंगो लो, है ना। डू सोक योर रोब, अपने जो जो कपड़े हैं उसको उस ब्लड में भिंगो लो डियर फ्रेंड। सम रॉट इन जेल्स व्हाइल अदर्स लाई इन देयर ग्रेव, जो जो मर गए वो तो ग्रेव में पड़े हुए हैं, जो बच गए वो कहाँ चले गए, उनको जेल में डाल दिया गया, ठीक है। तो इस तरह की जो चीजें हैं वो आपको इसलिए बताया जा रहा है, ये पोएम पूरा का पूरा इसलिए, ताकि हम उस इंसिडेंट को याद रखें कि हमारे जो एंसेस्टर्स थे, जो हमारे पूर्वज थे, उनको कितना कुछ उन्होंने झेला, कितना कुछ उन्होंने सहा, तब जा करके हमारी देश जो है वो आजाद हुआ, ठीक है। तो ये पूरी कविता जो है उस उन्हीं जो लोग मारे गए इस जालियांवाला मैसेकर में, उनको उनकी तरफ से ये एक कविता है, एक पोयम है, ठीक है। और हमें ये याद रखना है उनकी जो उन्होंने जो सैक्रिफाइस किया, वी मस्ट रिमेम्बर दैट सैक्रिफाइस, वी मस्ट अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ देयर सैक्रिफाइस। अगर आज हम आज़ाद हैं, अगर आज हम खुश हैं, तो इसमें उन्हीं लोगों का कंट्रीब्यूशन, बिकॉज ऑफ देयर स्ट्रगल नाउ वी आर एन इंडिपेंडेंट कंट्री, ओके। तो ये सब क्या है, ये सब हमारी यूनिटी को बताता है, वी आर यूनाइटेड, दो वी आर डिफरेंट स्टिल वी आर
यूनाइटेड। ओके, तो अब कल की क्लास में हम लोग बाकी के जो बचे हुए पार्ट है उसको करेंगे।